क्या माउस का नॉइज़ से है परेशान हो? यही वीडियो आपके लिए। तो इस तरीके से हम ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद बीच में अच्छे से है जो उसका माउस का नीचे है जो भी है इक्विपमेंट होगा उनको धीरे से निकालें। और ये दोनों को साइड पे है जो बटन है माउस के, जो इस बटन को हमने निकाला है तो साइड में जो बटन मैंने बाकी रखा है ताकि आपको दिखा सकूँ कि किस तरीके से मैंने वो निकाला। तो इसको हो अच्छी तरह से है आप जो है इस तरीके से है बैठता है वो सेंसर, लाइट का सेंसर, इसको हो अच्छे से है नीचे है रख ले ताकि आप भूले ना। तो हम इसको आप अच्छे से देखिए साइड में लेफ्ट और राइट साइड में जो है वो मैंने निकाला है। इस तरीके नीचे आप पुश करें और और साइड में खींच कर निकाल ले है कुछ भी नुकीली चीज़ से। तो मैंने इस तरीके से निकाला। तो देखते हैं पूरे ही तरह से निकालता हूँ। ये देख कैसा है पूरे अच्छे से है पूरे नीचे एक कीजिएगा, नीचे करके बीच में डालकर उसको खींच लें ताकि आसानी से ये निकल जाए। थोड़ा देर लगता है लेकिन थोड़ा प्रयास के बाद वो निकल जाता है। थोड़ा आप उसको क्या कीजिएगा जितना हो सके है वो उतना इसमें जानने का प्रयास कीजिए ताकि जो है वो थोड़ा टूटेगा चलेगा लेकिन आप उसको धीरे धीरे से निकलने का प्रयास करेगा क्योंकि बाकी के जो आईसी उनको भी त्रास ना हो, उनको भी डैमेज ना हो। तो हमने इस तरीके से एक साइड निकाली, पिछली साइड को निकालने का प्रयास करते हैं। तो पिछली साइड को अच्छे से खोल लिया मैंने तो ये निकल गया। तो इसमें है छोटा बटन जो ये बटन अच्छे से है रखे ताकि गुम हो गया। इसी बटन से हम जो क्लिक करते हैं इसी तरह सिलेक्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं तो मैं जो कट आवाज़ आता है जो नॉइज आती है इसके, तो इस नॉइज इसको ये जो देख रहे हैं इसको टच होने की वजह से उनमें गैप होता है। जो गैप ये देखो मैं देखने का प्रयास करता हूँ, एक गैप की वजह से कट आवाज़ आती है जैसे हम ऐसे क्लिक करते हैं। तो इसको क्या करें हम कि इसका आवाज़ जो है कम हो सके, जितना होता है उससे कम आए। बिल्कुल आता है दोस्तों। तो देखते हैं मैंने पहले किया है इसीलिए बता रहा हूँ। तो आप देखिए इसका जो ये जो दिख रहा है इसका और नीचे के वाले का जो डिस्टेंस है उसके लिए आप इसको ऊपर वाले का जो एज है यानी कि तोड़ना है उसको अच्छे से दबा ले नीचे ताकि उनका डिस्टेंस दोनों का बीच का डिस्टेंस जो है कम हो सके। तो इसको अच्छे से मैंने देखो थोड़ा नीचे हो गया। तो फिर थोड़ा क्योंकि नीचे वाले है और ऊपर वाले का जितना कम डिस्टेंस होगा उतना कम आवाज़ और नॉइज़ प्रोड्यूस होगी क्लिक करने का। तो हम थोड़ा नीचे से और कर लेते हैं ताकि जो साउंड क्लिक करने की वो अच्छे आए। तो ज़्यादा जो नीचे ही हो गया तो थोड़े ऊपर उसमें है और नुकीली चीज़ डालकर ऊपर कर लीजिएगा थोड़ा। तो आप क्लिक करने का प्रयास करिएगा। आपको लगा कि इससे ठीक है इतना आवाज़ काफ़ी है। तो और आपको जितना कम करना है थोड़ा कम करना है तो कम भी कर सकते हैं। इस तरीके से ही करने का प्रयास कीजिएगा। ओके। तो और ध्यान रखिए कि ये बटन जो ये बटन टूटे नहीं, उसको अच्छे से जले ताकि मैं जब पहले किया था मैंने तो मेरा बटन वो टूट गया था क्योंकि मैंने अच्छे से पकड़ा नहीं चले। तो अभी मैंने काफ़ी संभाल कर उसको किया। तो आप देख सकते हैं जब बटन डालेंगे इसमें तो आप इसका डिस्टेंस देखो कैसे कम हो गया है। तो इसमें बटन जो ये बटन अच्छे से डालें और उल्टा कीजिएगा, उल्टा करके इसमें डाल दीजिएगा। डालने के बाहर जो बटन काफ़ी दिक्कत होती है तो आप किसी से मतलब नुकीली चीज़ चिपका के भी डाल सकते हो या मैं ऐसा डालने का प्रयास करता हूँ ताकि जो है अच्छे से चिपक जाती है। तो काफ़ी थोड़ा देर लगता है वो डालने में। तो अच्छे से डाल लेता हूँ उसको। काफ़ी ही दिक्कत होती है इसको अच्छे से डालें
नुकीली चीज़ होगी तो काफ़ी ही बेहतर होगा। हाँ, नहीं तो काफ़ी ही परेशान करता है वो जब हम उसमें डालते हैं। तो काफ़ी मशक्क़त के बाद देखो कुछ नुकीली चीज़ लेते हैं, इसके सारे हम डालने का प्रयास करते हैं। तो यार थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन ज़रूर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी ही मशक्क़त करनी पड़ रही। तो चलो ये जाएगा या नहीं, रुके हम अच्छे से ये डालते वहाँ पर तो ताकि अच्छे से ये तो ये इस तरीके से आया। तो काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ रही है, ये छोटी सी बटन है ज़्यादा इसीलिए। तो हम छोटी सी बटन हमको चलो ठीक है, इतना हुआ तो हम इसको थोड़ा हाथ दबा देते कि ये अच्छे से जा पाए। तो गया अच्छे से, ओके। काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी यार। तो चलो हम इसको इस तरीके से रहेगा, उल्टा कीजिएगा, बटन को उल्टा किया तो गिर जाएगा। ये पूरा जो सर्किट को उल्टा कर ले और उसमें बिठाइए ताकि वो बटन नीचे गिरे नहीं, इसका ध्यान रखें, ओके। तो इस साइड कौन सी साइड आएगी, जो ये साइड है बटन के पास लीजिएगा, जो गोल बटन है रिंग वाला, उस बटन के पास रेड बटन को लीजिएगा। इस तरीके से धीरे से फिट करें और इसको अच्छे से दबा दें। चलो हो गया। तो ये वर्क कर रहा है या नहीं हम इसका प्रैक्टिकल भी देखेंगे। तो आई होप डेफिनेटली ही वर्क करेगा, लेकिन क्योंकि मैंने पहले किया था इसको। चलो इसको बिठा देते हैं बटन को। तो चलो बटन को मैंने बिठा दिया। तो हम जो इस तरीके से बटन बिठाइएगा, ओके। तो बटन जो हो एयर गोल रिंग है वो बटन बिठा दिया। चलो वर्क करता है नहीं दिखते। तो यार मैंने जो साउंड है वो साउंड इसका चालू रखा है, थोड़ी ही भी आवाज़ सुनाई दे नहीं रही है। पूरा आवाज़ देखो आपके सामने स्क्रीन से और रखा है, माउस पूरी 0 साउंड आ रहा है। काफ़ी कम हो जाए, थोड़ा हल्का सा साउंड आता है, लेकिन इन साउंड ज़्यादा परेशान नहीं करता है। काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। देखो क्लिक कर रहे तो हो रहा है, काम कर रहा है। मैंने स्क्रीनशॉट लगाया है ऊपर ताकि आपको तसल्ली हो जाए कि ये वर्क कर रहा है या नहीं, इसीलिए ये मैंने लगाया है। तो ठीक है दोस्त, आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी, आपको हेल्पफुल लगी होगी। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि अगला नोटिफिकेशन आए। तो आपके सामने ये डेमो चल रहा है कि हम पूरे अच्छे से आपको तसल्ली करवा दें कि कोई भी हम फेक वीडियो इस चैनल पे बनेगी नहीं। जो जेन्युइन होगा, जो असली होगा, वही हम देने का प्रयास करेंगे। वर्क करता है 100% वर्क करता है, कम साउंड होता है। तो ठीक है।